बहुत समय पहले की बात है। उस जंगल में थे कल बहती नदी थी और तरह तरह के जानवर खुशी से रहते थे। उस जंगल का राजा था। सब जानवर उसे जंगल का राजा कहते थे। उसकी दहाड़ इतनी तेज थी कि पूरा जंगल गूंज उठता था। राजा टाइगर बहुत घमंडी है। उसके बिना इजाजत कुछ भी करना मना है। वो बहुत डरावना है। सच ये था कि टाइगर की इजाजत के बिना जंगल में कोई बड़ा फैसला नहीं लिया जाता था। कोई नया रास्ता बनाना हो, कोई पेड़ काटना हो या कि कोई यह नहीं पता था कि इंदर से कितना दयालु और मोहब्बती है। छोटे और कमजोर जानवरों की रक्षा की जाएगी। जंगल की नदी और पेड़ों को गंदा नहीं किया जाएगा। ये नियम सबकी भलाई के लिए थे, लेकिन डर की वजह से जानवर सोचते थे कि टाइगर सख्त और घमंडी है। हर रात जब जंगल सो जाता था, तब राजा टाइगर अकेले नदी किनारे बैठता था। वो चांद को देखता और सोचता, मेरी प्रजा मुझसे डरती है। काश उन्हें पता होता कि मैं उनसे कितना प्यार करता हूँ। राजा टाइगर रोज जंगल का चक्कर लगाता था। कहीं कोई बीमार जानवर हो तो मदद करता, लेकिन वो ये सब कमजोर न समझे। हमारा घर डूब जाएगा। हम कहाँ जाएंगे? डरने की जरूरत नहीं है, मैं हूँ। हाथियों को कहा गया कि वो बच्चों को ऊंचाई पर ले जाएं। बंदरों को पेड़ों पर रहने वालों की मदद करने को कहा गया। हाँ महाराज, हम तैयार हैं। राजा टाइगर खुद सबसे आगे खड़ा था। अचानक तेज बहाव में एक छोटी हिरनी का बच्चा बहने लगा। सब जानवर डर गए। कोई मत जाओ, पानी बहुत तेज है। अगर राजा अपनी प्रजा के लिए जान न दे तो राजा किस काम का। पानी बहुत गहरा था। जब वह बाहर आया तो वह घायल था, थका हुआ चालिया, लेकिन उसकी आंखों में खुशी थी। राजा ने मेरी जान बचा ली। हमने राजा को गलत समझा। वो घमंडी नहीं, वो तो सबसे दयालु है। राजा हमें माफ कर दीजिए, हम आपको समझ नहीं पाए। मैं तुम्हें माफ करता हूँ। राजा होने का मतलब डर पैदा करना नहीं, राजा होने का मतलब अपनी प्रजा से प्यार करना है। उस दिन के जन बर्दाश्त से जन्म कहते थे। राजा भी खुलकर हंसता, बच्चों से खेलता और सबकी बातें सुनता। जंगल में खुशी लौट आई। हर जानवर जान गया कि असली ताकत दया और मोहब्बत में होती है। जंगल में खुशी लौट आई। जानवरों के दिल में अब राजा टाइगर के लिए सम्मान और प्यार था। जंगल का राजा टाइगर यहाँ है। हम लौट आए हैं महाराज। डर नहीं, अब सम्मान और प्यार है। हमारा राजा सबसे अच्छा है। उसने अपनी जान की परवाह नहीं की। अब कोई राजा के बारे में गलत नहीं बोलेगा। सिर्फ एक बार मदद करना काफी नहीं है। मुझे अपने जंगल को हमेशा सुरक्षित बनाना होगा। आज से जंगल सिर्फ नियमों से नहीं, आपसी समझ और प्यार से चलेगा। राजा, हम सब आपके साथ हैं। सब कुछ इतना आसान नहीं होता। क्या कहना चाहती हो? पास के काले जंगल से खतरा आ सकता है। काला जंगल का खतरा। उसे पता चला कि टाइगर दयालु है। वह मन ही मन हंसा। अब यह जंगल मेरा होगा। राजा, खतरा खतरा। कोई भी डरकर भागेगा नहीं। हम लड़ाई नहीं, समझदारी से काम लेंगे। यह जंगल अब मेरा है। राजा, वो बहुत खतरनाक है। जंगल किसी एक का नहीं, यह सबका घर है। सच्ची ताकत। क्रूरन ने हमला करने की कोशिश की। राजा जाके पे खड़े हो गए। हम सब साथ हैं। क्रूरन हैरान रह गया। उसने सोचा था जानवर डर जाएंगे, लेकिन अब वे एकजुट थे। मैं लड़ सकता हूँ, लेकिन मैं खून नहीं चाहता। ये जंगल डर से नहीं, प्यार और एकता से मजबूत है। तुम सच में राजा हो। बच्चों, कहानियां सुनाता हूँ। हम सुरक्षित हैं। यही मेरी जीत है। काले जंगल का खतरा टल चुका था। पूरा जंगल अब शांति में था। हर सुबह चिड़ियां पेड़ों पर बैठकर गाने लगी। चू चू, हमारा जंगल सुरक्षित है। चू, असली खतरा बाहर से नहीं, कभी कभी अंदर से आता है। राजा अच्छा है, लेकिन क्या वह हमेशा सही फैसला लेता है? अगर राजा इतना दयालु है तो तुम्हें डर क्यों लगता था? क्या राजा सिर्फ ताकतवर जानवरों की सुनता है? ये सियार जंगल में फूट डाल रहा है। हमें राजा को बताना चाहिए। राजा टाइगर। हाँ, बताओ। राजा जंगल में कोई मीठी बातों से सबको भड़का रहा है। मैं जानता था ये दिन आएगा। सभा बुलाई गई। सभी जानवर इकट्ठा हुए। अगर किसी के मन में मेरे राजा आप अच्छे हैं, लेकिन आप सब पर राज क्यों करते हैं? अगर मेरी वजह से किसी को दुख पहुंचा है तो मैं सुनने को तैयार हूं। सच्चाई सामने आई। राजा ने हमेशा जब बाढ़ आई थी, राजा ने अपनी जान जोखिम में डाली। सियार झूठ फैला रहा है। मैं राजा बनना चाहता था। इसे जंगल से निकाल दो। सजा देना आसान है, लेकिन सुधार का मौका देना कठिन। तुम्हें जंगल छोड़ना होगा, लेकिन नफरत के साथ नहीं, सीख के साथ। मुझे माफ कर दीजिए महाराज। जो माफ कर सके। राजा वही नहीं जो ताकतवर हो, राजा वह है जो दिल से बड़ा हो।
अंदर की गद्दारी सबसे खतरनाक होती है, लेकिन सच्चाई उसे हरा देती है। दयादारी और माफी से जीतता है।